अस्सलाम वालेकुम। तो मेरा एक भाई पूछ रहा था Redmi K60 में यार हैंड फ्री लगाता हूँ R9 मतलब अच्छी खासी हैंड फ्री है जो कि हर मोबाइल में अच्छी चलती है, लेकिन इस मोबाइल में फुटस्टेप सही नहीं दे रही, आवाज़ स्लो आ रही है, तो उसमें बहुत सारे इशू आ रहे हैं। तो मैंने सोचा यार उस पर एक वीडियो बना दी जाए। तो जितने भी लोगों का कोई भी टाइप सी मोबाइल में या दूसरे मोबाइल में अगर कोई ऐसा इशू आ रहा है फुटस्टेप का या साउंड का, म्यूजिक का, तो ओवरऑल उसमें ना मतलब हर मोबाइल के लिए ये स्पेसिफिक K60 के लिए नहीं है कि Redmi K60 के ही सोल्यूशन है, ये हर मोबाइल के इसमें सोल्यूशन है। अगर आपके मोबाइल में इशू आ रहा है तो आप इस वीडियो को देख लें, उम्मीद है आपका जो हल मसला होगा वो हल हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहला जो हल है ना यार, जितने भी मोबाइल हैं जिनके अंदर हैंड फ्री का जैक नहीं है, आपको उसके चार्जिंग जैक में ही हैंड फ्री लगानी पड़ती है, तो उसका हल सिंपली ये है कि आप टाइप सी वाली हैंड फ्री ना लें, बल्कि आप ना एक कन्वर्टर ले लें। यू ग्रीन का एक कन्वर्टर आता है, आप दराज से भी ले सकते हैं उसको, आप ऑफलाइन मार्केट में अगर आपको सही रेट पे मिल रहा है वहां से ले सकते हैं। तो आप वो कन्वर्टर यूज करेंगे ना, आपको अच्छे खासा उसमें फर्क दिखेगा। एक तो आपको महंगी हैंड फ्री लेनी नहीं पड़ेगी, मतलब आप 200-300 वाली हैंड फ्री से भी ना आपका गुजारा हो जाएगा। साथ में वो कन्वर्टर ले लेंगे ना, वो थोड़ा महंगा पड़ जाता है, लेकिन अगर आप यू ग्रीन का लेते हैं तो वो ज्यादा दिन चलेगा, खराब नहीं होगा। तो मेरी यही है कि यू ग्रीन वाला ले लें, वो जल्दी खराब नहीं होता। ठीक है, तो दूसरी ये जो वजह है ना कि यार बहुत सारे लोग ना हैंड फ्री पैंट की पॉकेट में ना डाल लेते हैं स्पेशली, तो उस वक्त यार हैंड फ्री इस जगह से मुड़ रही होती है, बिल्कुल जो उसकी है ना जैक वाली जगह, बिल्कुल हैंड फ्री की जो एंड वाली जगह है वहां से मुड़ती है, तो उसके अंदर ना जो तारें होती हैं वो टूट जाती हैं, तो हैंड फ्री वहां से टूटना उसका कन्फर्म ही हो जाता है। मतलब इस तरह नहीं होता। पैंट में अगर रखना है तो भाई उसका थोड़ा एहतियात करें आप। ये है कि अगर आपने बाइक के लिए लेना है तो फिर आप कोई ईयरबड्स ले लें, तो वो ज्यादा बेस्ट है। ठीक है, गेमिंग के लिए आप अलग ले लें, ये थोड़े बहुत महंगे पड़ रहे हैं ये चीजें, लेकिन भाई अगर आपको बाइक पे चलानी है और पैंट की पॉकेट में डालनी है तो भाई उसके लिए आपको ये करना पड़ेगा। हैंड फ्री नहीं खराब होना है या अगर वो ज्यादा मुड़ेगी। और कुछ लोग पूछ रहे हैं कि हैंड फ्री कौन सी बेस्ट है, भाई मैं बहुत जल्द उस पर वीडियो लेके आ रहा हूँ कि 2-3 ऐसी हैंड फ्री हैं जो मेरी नजर में है जो गेमिंग के लिए बेस्ट है। मतलब मैं ना कल एक और भी वीडियो बनाऊंगा जिसमें ना मतलब ओवरऑल जितनी भी हैंड फ्रीज है ना, मतलब उस पर मैं वीडियो बनाऊंगा कि आपको गेमिंग के लिए चाहिए वो ऑलराउंडर हैंड फ्री चाहिए तो आपके बजट के हिसाब से, मतलब ना हर मतलब हैंड फ्री पे ना मैं वीडियो बनाऊंगा कि आपके लिए कौन सी बेस्ट है, आप किस टाइप के बंदे हैं और किस कौन सी हैंड फ्री है। मैंने ओवरऑल मैंने ना कल वीडियो जो अपलोड करनी है उसमें ना हैंड फ्री पे ही होगी। ठीक है, तो आपको लिंक भी दूंगा दराज से, आप वो बाय भी कर सकते हैं इजीली, ज्यादा महंगी भी नहीं होगी। ठीक है, तो हर रेंज में होगी, आपके बजट के लिहाज से होगी, तो वो जल्द वीडियो आएगी। लेकिन यही है कि अगर आपने का मोबाइल का मसला हल नहीं हो रहा ना, तो तीसरा हल ये है कि आप यार अपने हैंड फ्री जो मोबाइल है ना उसका जैक चेक करवाएं, हैंड फ्री के जैक को चेक करवाएं। अगर नहीं सही हो रहा तो फिर उसको रिप्लेस कर लें। अगर आपका टाइप सी वाला है उसको जैक को थोड़ा कर लें, अगर नहीं हो रहा वो सही तो उसको रिप्लेस कर लें। ओपन कराने से पहले ना आप एक खुद ट्राई खुद से कर लें या शॉप पे ले जाएं, उसको बोलें भाई इसके अंदर पेट्रोल से थोड़ी बहुत सफाई कर दो। ठीक है, कोई सुई पे थोड़ा बहुत कॉटन लगा लेना या टूथपिक पे थोड़ा बहुत कॉटन लगा देना, ये ख्याल रखना कि अंदर ही ना तोड़ लेना उसको। ठीक है, तो थोड़ा एहतियात से, नाजुक चीज़ें हैं, नाजुक मामला होते हैं यहाँ पे, तो थोड़ा बहुत कॉटन लगा के उस चीज़ पे पेट्रोल लगा के उसकी अच्छी तरह सफाई करेंगे ना, तो उम्मीद है आपके ये मसले हल होंगे। तो ये 2-3 चीज़ें हैं जो मैंने आपको बता दी हैं, तो अगर आप ये करेंगे तो आपका मोबाइल का जो हैंड फ्री वाला मसला है ना वो हल हो जाएगा। ठीक है, तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं बहुत अच्छा कंटेंट लेके आता हूँ, आपको ही पता ही है, कोई पेड प्रमोशन वाला सीन तो है नहीं अपना। तो आप हर बंदे को तकरीबन मैं रिप्लाई करता हूँ, तो किसी को जब तक किसी का मसला हल नहीं होता ना उसको रिप्लाई करना ही बंद नहीं करता। यही वजह है कि मेरे कमेंट ज़्यादा होते हैं, वीडियो पे लाइक कम होते हैं। तो यार प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दिया करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।